उठाओ हजरत लूत सलाम का वाक्य जिस, जिस बदब कौम ने दौड़ लगाई वजा कबल कानू यात दौड़ते हुए हजरत के दरवाजे तोड़ने लगे सलाम ने दरवाजे बंद कर दिए हजरत का बेटा नहीं था बेटियाँ थी कौम की मिन्नत कर रहे हैं और फरमाने हा उला बनाती हूं नकुम ये मेरी बेटियाँ तुम्हारे लिए हलाल है इनसे निकाह करो ये जो मेरे पास मेहमान आए हुए खूबसूरत नौजवान लात खजूनि फी गईफी मेहमानों के बारे में मुझे जलील न करो इसलिए कि मेरे घर में आया हुआ मेहमान उसकी बेइज्जती मेरी बेइज्जती है हजरत मिन्नत फरमा रहे हैं उन्होंने कहा नहीं हमें तुमसे कोई काम नहीं तुम्हारी बच्चियों से कोई काम नहीं हम तुम समझते हो इन नकलमानी हम जो चाहते वो आपको पता है हट जाओ दरवाजा खोल दो हजरत ने फरमाया लो अन्न ली बिकुम कुव्वा औ आव आवी इला रुकन शदीद काश के मेरे पास कोई ताकत होती मैं तो मेरा मुकाबला कर सकता मैं तने तना एक बच्चियों का बाप इस वक्त अकेला हूँ और तुमसे भीख मांग रहा हूँ मुझे जलील न करो अपने मेहमानों के बारे में ये हालात अम्बिया के ऊपर गुजरे हैं मैं और तुम्हारे ऊपर ऐसे हालात तो आए नहीं सोचो जरा पूरी कौम दरवाजे पे खड़ी है दरवाजा तोड़ रही है फरिश्तों ने जब अब हजरत की परेशानी देखी फरमाया मत घबराए हम अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं हम इंसान नहीं है अब इस कौम का हाल देखिए सिर्फ आप दरवाजा खोल दें हम इनके साथ क्या हशर करते हैं हजरत जब्रैल भी मौजूद थे दरवाजा खोला गया

अर्श के रब ने जिब्राइल को भेजा जो सैयदुल मलाइका है आसमान के फरिश्तों का सरदार है अपने उस पर की नोक के ऊपर इस कौम को उठाया आसमान के करीब ले जाके उनको पटखा और ऊपर से पत्थरों की बारिश कर दी अगर चाहते हो मेरा मेरी पुकार पर लब्बैक कहे उसके लिए खाली ये दुआएं नहीं चलेंगी जी हाथ उठाइए दुआ कीजिए या फिर करियो जी फिर करियो जी ऐसा नहीं होता दुआ जबान से निकले हुए अल्फाज का नाम नहीं है दुआ अंदर के निकले हुए दर्द का नाम है दुआ अंदर की निकली हुई आह का नाम है अल्लाह कोई नहीं मेरा आपके सेवा ये सोच कर इस हाल में अपने रब के हुजूर जाके अल्लाह से मांगो फिर देखो कि अल्लाह कैसे हालात बदलते